दोस्तों, क्या आप भी ऐसा सोचते हैं कि किसी की याद करने पर आपको हिचकी आती है? तो चलिए स्क्रीन पर डबल टैप करके इसके पीछे की साइंस को समझते हैं। हिचकी आपके पेट में मौजूद इस डायफ्राम के एबनॉर्मल तरीके से कॉन्ट्रैक्शन मतलब कि सिकुड़ने के कारण आती है। ये जो आपका डायफ्राम है कुछ इस तरीके से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होकर आपको सांस लेने में हेल्प करता है। डायफ्राम के साथ आपके वोकल कॉर्ड की ग्लोटिस मसल्स भी खुलती है और बंद होती है। मतलब कि डायफ्राम लंग्स और ग्लोटिस मसल्स तालमेल से काम करते हैं। लेकिन कभी कभी आपका डायफ्राम सही तरीके से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स नहीं कर पाता है, क्योंकि कई बार आप जल्दी खाना खाते हो या फिर ज्यादा कार्बोनेटेड ड्रिंक्स पीते हो। तो ऐसा होने पर आपके डायफ्राम के नीचे मौजूद स्टमक फूल जाता है। स्टमक के फूलने के कारण आपके डायफ्राम को काम करने का सही स्पेस नहीं मिल पाता है, जिससे कि डायफ्राम और ग्लोटिस मसल्स ठीक से तालमेल नहीं कर पाते हैं, जिससे हिचकी की साउंड प्रोड्यूस होती है।